ये रोज रोज सामान को फ्रिज से अंदर बाहर करके थक गई हूँ। कभी अंडों की जगह नहीं होती तो कभी केचप की जगह या फिर जूस की। क्या करूं? फ्रिज बदल दूं? फ्रिज चाहे छोटा हो या बड़ा, ये स्पेस की प्रॉब्लम तो फिर भी रहेगी। बड़ा फ्रिज नहीं, बड़ा दिमाग चलाओ और ले आओ ज़ौफ़ मसाले, जो रहे फ्रेश बाहर भी, क्योंकि ज़ौफ़ मसाले आते हैं जिप लॉक पैकेजिंग के साथ। अब रखें मसालों को ताजा और खुशबूदार फ्रिज के बाहर। तो अब क्यों अपनाने दूसरे लॉजिक, अपनाओ सिर्फ ज़ौफ़ लॉजिक। बोले तो ज़ौफ़ का जिप लॉक।